ଜାଗାର ସବୁ। गुड मॉर्निंग। तो आज नुआ सकाल पुणी आरंभ हो जाए तो ये ब्लॉग मुझे नेक्स्ट दिन ही कंटिन्यू करुँची। तो काली माने संध्या आसिक पहुँचली 6टा 7टा पाखापाखि होगला। तो तापर शोई पड़ी माने बहुत एत जो टायर्ड लगे मैंने सेकर सेकर एकर सेकर आज पर सकाल 6टार पूरा उठ पड़ी कारण जल्दी जल्दी शोई पड़ी सकाल 6टार उठी जाती रनिंग। तो रनिंग रो जस्ट आसली आज जो वेडनेसडे 24 तारीख। तो अबिका जस्ट सांगे सांगे रनिंग करके आसी रनिंग रो जो रेकर्डटा स्क्रीन में शो करदेवी। तो ये जस्ट जाऊँगी माने मार्केट को जीवार अच्छी गोटे आनी गोटे जिनस गोटे आनी पूजा माने गोटे जिन धरिकी आसलु। तो सेटा पुणी दबाक जीवार अच्छी गोटे अटोरे नहीं जीवार अच्छी। तो फटाफट जाऊँगी आउे जी आज हेयर कट करा चुट्टी बहुत बड़ा होगा। सब सूर्य देवता पूरा बाहर सारे तो अटो भी आसीगला सुरेश को जो जिनस तो दबार था। तो से जिनस जस्ट टेम्पर गोटे देखिए आसलु। तो मैंने आउ गोटे पिला मो संगे आसला। तो सीट ओह्ल बोला कौन तार कम अच्छी। तो जस्ट मुझे एकुटिया ही जाऊँगी आम घर पाखर जड़े मामूर। तो ही बाइक धरिकी आसी रोड रे छिड़ा ये बाइकटा रखा पुणी आम बाइकटा आड़िकी पुणी थे जी अबिका चुट्टी काटिया ये भ्यू जी देखा चाहिए एमती किसी भ्यू जो ट्रिप आम जो जाइए जो जगन्नाथ मंदिर आ शिव मंदिर जो ट्रिप जाइए। तो जो फोटो सब जो क्लिक होता है सांग ता मेमोरी अच्छी से मेमोरीटा आनी तो मेमोरी फोटो छाणी आसी। ये जो चुटी काटी अच्छी जो मार्केट से घरटा। तो से जस्ट आसूँ जस्ट आँकी दीजिए फोन करी जस्ट से बाहर की आसूँ। मुझे कही व्हाट्सअप डॉक्यूमेंट कर छाड़दे व्हाट्सअप कि 1 GB पाखापाखि। तो से जो से कहले आसवाक पड़े तार एत माने डाटा ही नहीं ट्रांसफर करने फोन में भी एत मेमोरी ना फोटो स्टॉक रखिए पचर देवाक। तो मुझे घर के नापी जस्ट ये आसूँ से कहले 1 मिनट बाहर हम जाऊँगी जस्ट वेट। A few inches later. जैसे फोटो सब पेन ड्राइव सब कॉपी करदेली तार सांगड़ा आसुची बहुत टाइम से लगिगला एक कम सारी जिन किसी किणवार किणली। तो जस्ट आस हेयर कट करने। तो जन से काटुन से काटला मोर कटा हम लोड सी कितना लगुच आ मार्केट हालत जो देखिए चाहिए हालत जो ठाकुर से जो देखी तो जो जिराला मार्केट में जो कार्तिक पूजा हुए। तो मैंने तो कार्तिक पूजा सर आम से पंचुक स्टार्ट होता सारी देलु मैंने 5 दिन रखिकी। तो ये आहरी मैंने बहुत दिन रही ठाकुर पचर गोटे बहुत बड़ गोटे जात्रा गोटे पड़े मैंने बालीयात्रा पड़े। तो आज ये वर्ष कोविड कारण पड़ूनी। तो कहते जो 24 ना 25 रू पड़े तो आज तो 24 तारीख। तो कहीं पड़नी बोधे कोविड जो कैंसल होगा। तो मीटिंग चलता पड़ो बोली पड़नी देन जाऊँगी शोरूम हीरो शोरूम जाऊँगी मो आग मडगार्ड टी गोटे ढकढक ढकढक हो। तो सीटी देखी तो देखला पर डायरेक्ट घर चली सो आसिक शोरूम रे पहुँच जाइए। हेयर कट एमती किसी तो एमती एक साइड आग मडगार्ड जोटा हलुची जोटा तो सेटा देखली। तो देखला पर से कहते लाइट टाइप करे से देखला पर से कहते से गोटे रबर चट्टा लगे। तो रबर चट्टा ना से ढेंकानाल गोटे पिला मैंने शांतनु सर जाती कहीदे आने। तो से रबरटा आनला पर से मडगार्ड लगे गोटे ढकढक हो। तो ढकढकटा हेनी The next day. तो अभी जस्ट बाहर जावाई गोटे जिनस आने कोबी आने। तो आम घर हम पाखापाखि 8 किलोमीटर पाखापाखि हम। तो सीटी बाड़ी में मैंने बहुत कोबी होती मामू घर आसबार अच्छे दुटा दबार अच्छी। तो जस्ट बाइक धरिकी बाहरी बैग धरिकी। तो रोड रे छेड़ा जाऊँ माटी रोड रे जी। गुड मॉर्निंग कही एवं 1:30। तो मैं 1:30 घर बाहर के आसी सॉरी भूल कहीदे गुड मॉर्निंग सो गुड आफ्टरनून। तो जाऊँगी फटाफट तो सेठी जाई पहुँची कंटिन्यू करुँची।
सो फाइनाली आसिक कोबी बगीचा आसी पहुँच जाइए तो सी जो सांगटा एवं जस्ट आसी तो आपको ही कही मैंने बुझिक रखापी कोबी तो बुझिक रखी तो एमती किसी कोबी बगीचा मैंने पूरा जिते बटा जाके आखि जाऊँगी खाली खाली कोबी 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 लगी कि पूरा छोट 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 कोबी होती मैंने गोटे गोटे छोट छोट होती गोटे बड़ होती तो बड़ बड़ साइज देखिए केवल कटा होती तो नहीं गले पाखापी 7टा 8टा पाखापी नहीं तो फटाफट धरिकी जाऊँगी से पुणी मामू हरिका आसिले तो से फोन कर तो फटाफट जा गोटे वीडियो गोटे लाइक गोटे करदे समस्त वीडियो गोटे लाइक कमेंट शेयर सब कर सब कहीदेला बाइक पेट्रोल पूरा बहुत कम था मार्केट को पेट्रोल पकड़ापी तो से मामू को दुकान पाखक आसी तो से मामू को दुकान पाखक जा देखिए केते कौन मैंने कम हो गला तो पाखापी पूरा पाखे अच्छी मोबाइल रिपेयरिंग 12 seconds later. गुड इवनिंग टाइम है 5टा तो ये जस्ट आसती गोटे कम गोटे मार्केट को तो जस्ट सारिकी जस्ट जाऊँगी तब गला बेले गोटे मेडिकल को गोटे मेसीन कौन गोटे आसी गोटे मैंने ट्रक रे कौन मेसीन जाए पाखे जाए पचार पड़ो मैंने मुझे देखिली मुझे आगुरी के देखनी से मेसीनटा तो कौन गोटे मेसीन पाखर जाए पचारे से कहींपर आउ सनसेट जो देखा चाहिए एवं जो सनसेट ए सांगे सांगे होमती सनसेट पूरा असम पूरा कमला रंग पूरा देखा पूरा बढ़िया पर देखा तो जीवा से पचार कौन मिसिंग कौन आसी गोटे गोटे फिटिंग हम पचारे यहाँ कौन मेसीनटा तो जो एवं जो मैंने देखिले जो बाट जो हिजी गोटे पशियापी तो बाहर जो काच बोतल बोतल सब जो बाहर तो ता भर पकड़ा सब ग्राइंडिंग हो सब गुंड हो सब बाहर कंपनी वाला आसिक ने तो सी जो मेसीनटा आसी मैंने मेडिकल को आसी तो जहाँ सब मैंने प्लास्टिक जिन हो कि काच जिन हो तो जेकोसी ये जिन हो सालाइन बोतल बोतल जहाँ भी हो तो या द्वारा पकड़े सब ग्राइंडिंग हो सब गुंड हो बाहर तो सीटा ही मेसीनटा तो मुझे जान फास्ट टाइम यहाँ देखुँ कौ मेडिकल मुझे आज पर्यटन देखनी नुआ नुआ टेक्नोलोजी पुणी थे आज नुआ सकाल आरंभ हो जाए और दिन मुझे वीडियो कंटिन्यू करुँची तो ये जस्ट बाहर जिनस आने को तो काली हूँ अष्टमी तो अष्टमी काली जो अपा घर जिनस जीवार अच्छी माने जो दि जाए जो जिनस तो ये जाऊँ जिनस किणाकाटी करके आनी जावाक पड़े अपा घर को जो जिनस किणा तो किणिकी आनिकी तो घर हो जस्ट पलि आसी पूरा रोड रे अच्छी तो अभी जाऊँ अपा घर को सो रोड से छिड़ा पाखापाखि घर बाहर आसानी 1 किलोमीटर पाखापाखि पलि आसिले वीडियो कंटिन्यू कली तो पाखापाखि 5टा होगलानी किंतु एबे जो माने वेदर जो अच्छी माने लागू जाए सकाल 7टा 8टा पाखापाखि होती माने पूरा काल्म वेदर तो सीटी अपा घर जिनस देकी पचक जिन सब होती तो जिनस देकी मार्केट को जीवार अच्छी तो ये बाइक टे देखार अच्छी गोटे जो आगर जो मडगार्डटा जो हलूला सेटा को फिक्स करार अच्छी आउ एटा जो लाइटा ये लाइटा टी हलुची तो जस्ट क्राक होमती माने अफरोडिंग करी अफरोडिंग बारंबार बारंबार एकर सेकर जाए मैंने गाँव में बेसी अफरोडिंग रोचे तो से जो गोटे कर साइड मैंने पूरा ढिला हो जाए तो टाइट कले भी टाइट पीरियड रोने गोटे ओयर गोटे लेगार सांगे गोटे भिड़े जाइए पूरा फिक्स हो रही देन लेट से शोरूम नहीं जीवी से सारिकी तो जल्दी जल्दी जीवा 1 hour later. तो जहाँ काम था बहुत बढ़िया सरीगला मैंने से अपा घर जिनस दबार था तो ये जस्ट देखिए गाँव जस्ट बाहर तो बाहर के पोखरी कूल छिड़ा तो पूरा मैंने एरिया 2टा पोखरी यहाँ गोटे और जमुना गोटे गोटे तो गोटे बहुत बड़ा पोखरीटा सो ये जस्ट जाऊँगी से मार्केट को देखा से आग जो मडगार्ड और जो फोन करी कही से दिन मैंने जो दिन जाइए या पूर्व जो शोरूम तो से सांगटा को कही ढेंकानाल आने तो से ढेंकानाल आनी सारी वाशर 4टा तो फटाफट जा वाशर 4टा लगेगा आगे छोट मोट कम अच्छी तो फटाफट तो सारिकी देन घर को डायरेक्ट चलवा तो आसिक शोरूम पहुँच जाइए तो यहाँ मैंने बैक डोर रे मुझे एंटर कर ये हूँ काम हो वर्कशॉप
ଅଛି ୱାସର ଯେଉଁଟାକି ୟା ଭିତରେ ରଗଡ଼ ହେଉଛି ୟା ଭିତରେ ଫିଟିଂ ହେବ। ए माइस्ट्रोर 125 अच्छी ना माइस्ट्रोर 125 सब जस्ट दुकान को जाइली तो गोटे निहार तेल गोटे किणी आसला निहार तेल गोटे किनली कम तो पूरा फिक्स हो गला आज जिनस दुटा जहाँ नबार था नहीं गली कम अच्छे मार्केट भितर तो फटाफट सारिकी देन पूरा डायरेक्ट घर को चली तो पाखापाखि मैंने बहुत लेट कौन एत मुझे गाधेनी भी आसी गोटे पर है मैंने वीडियो एडिटिंग एत लगी मैंने दुईटा वीडियो ये करी लेकिन एडिटिंग कम्प्लीट हो छोट मोट कम एक पूरा बिजी रही है तो भाई आसिक शोरूम में बस एडिटिंग करी सो लेट्स गो सो इन नोट वीडियो एंड करिए डू सब्सक्राइब हिट द लाइक बटन फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम एंड ऑन द स्क्रीन सो गाइस गुड बाय एंड जय जगन्नाथ।